असलकम वह वर्क आज का हमारा टॉपिक जो है वो केस टेकिंग के साथ साथ मरीज़ का रिकॉर्ड कैसे जैन होम्योपैथिक क्लिनिक में लिया जाता है और रखा जाता है वो कौन सा सॉफ्टवेयर हम अपने इस क्लिनिक में इस्तेमाल कर रहे हैं उसके हम कुछ मुख्तसर सा आपके साथ शेयर करेंगे हम इस टॉपिक पे जाने से पहले बहुत से जो सवालत जो पूछे गए मुख्तल एस एम एस से व्हाट्सएप के ज़रिए वो ये थे कि के केस टेकिंग एक आर्ट तो है मगर अगर डॉक्टर साहब आप एक लाइन में इस आर्ट को कुछ बता दें ताकि हम इसे सीख सकें तो जो हमारा तरीक़ाकार है वो ये है कि मरीज़ अपनी तमाम हिस्ट्री मुख्तफ अल्फाज में बता रहा होता है और आप उस हिस्ट्री को अपने दिमाग में रेमडीज़ में तलाश कर रहे होते हैं यही केस टेकिंग की अली बे है जो जहाँ से आप अपने इस आर्ट को सीखने का आगाज़ कर सकते हैं चले चलते अपने टॉपिक की तरफ जैसे कि हमारा टॉपिक है कि मरीज़ के, मरीज के रिकॉर्ड को कैसे रखा जाता है तो इसे हम अलाइव जो है कंप्यूटर पर आपको दिखाएंगे ये हमारा सॉफ्टवेयर है जैन होम्योपैथिक क्लिनिक इसमें होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद उमर अकबर इसके डिस्प्ले पे भी लिखा है तो इसमें हमारी काफ़ी सीरियल चल रही है जिसमें हमारा पेशेंट का कॉन्फिडेंशल रिकॉर्ड भी मौजूद है जो हम आपके साथ शेयर नहीं कर सकते तो इसे जो है हम एक टेस्ट बेस पे जो एक सीरियल हमने रखी हुई है वन फिफ्टी फाइफ वाला नंबर की जिसमें हम इस सॉफ्टवेयर को समझाने या देखने के लिए जो है वो इस्तेमाल करते हैं इस सॉफ्टवेयर में सबसे यहाँ ऊपर इस साइड पे जहाँ आपको नज़र आ रहा होगा माउस भी जो है वो इस पर है के हवाला नंबर इस पे पेशेंट का जो है वो हवाला नंबर लिखा जाता है और इसके नीचे तारीख़ उसके नीचे माह और उसके नीचे उस साल का भी जिक्र है जिस साल में पेशेंट ने हमें हिस्ट्री दी या हमने उसका के, केस टेक किया इसके बाद इसके सबका हवाला नंबर को भी बयान किया जाता है यहाँ पे ये बॉटम पे, पे पेशेंट को कितने दिन की दवाई बनाई और कितने उससे चार्जेस लिए उसका भी तफसील है जो बैक एंड पे प्रिंट पे भी जाता है इसके बाद यहाँ पे जो है पेशेंट्स का जो नाम लिखा जाता है और उसके बाद यहाँ वालद का नाम उसकी उम्र एज उसके रबते के लिए व्हाट्सएप नंबर एड्रेस डेट ऑफ बर्थ और नेशनल आईडी कार्ड नंबर भी दर्ज करने की जो है वो सहूलत मौजूद है पेशेंट की केस टेकिंग की हिस्ट्री के मामले में ये एक कॉलम है जिसमें पेशेंट पेशमरी मर्ज़ कहाँ वाक़ है यानी कि मर्ज़ की वो लोकेशन का इंदराज किया जाता है जहाँ पे मर्ज़ वाक्या होता है सेंसेशन मरीज़ क्या महसूस कर रहा है मरीज़ जो है वो उसके एहसास क्या हैं वो उसका इंदराज जो है इस कॉलम में किया जाता है और मरीज़ से पूछा जाता है कि मरीज़ जो है वो क्या महसूस कर रहा है किन हालात में जो है वो मर्ज़ में इजाफा होता है और किन हालात में कमी होती है तो ये तमाम सॉफ्टवेयर जो है उसे उर्दू में डिज़ाइन किया गया है ताकि इससे ना सिर्फ़ मालज के लिए बल्कि मरीज़ को जो हमने प्रिस्क्रिप्शन इसमें से प्रिंट निकालना है वो भी हम आपको उसकी पिक्चर भी कुछ इसके हवाले से आपको दिखाएँगे आगे जाके के आप वीडियो कॉन्ट तक देखें कॉस वजह वजह क्या बनी जिसकी वजह से मरीज़ जो है वो इस किस्म के जो है वो मामला जो है वो उसमें इन्वॉल्व हुआ और उसे ऐसे मुश्किल का सामना पड़ा करना पड़ा ये मरीज से पूछ लिया जाता है इसमें आम अलामत आम अलामत जो हैं वो मर्ज़ उसके इंदराज की जाती हैं और इसमें ख़ास अलामत मरीज़ उसकी दराज की जाती हैं कुछ मज़ीद जो आप मरीज़ की याददाश्त के लिए या मरीज़ के मतलब जानना चाहें उसके लिए ये हिस्सा रखा गया है ये इस साइट पर और इसके बाद ये रिमाइंडर कि आप कुछ याददाश्त के लिए अपने रखना चाहते हैं कि मैंने मरीज़ को इस किस्म का कहा था पे हम इसके तमाम करने के बाद ये एड और सेव का बटन है उसकी हिस्ट्री को ऐड किया कर लिया जाता है और इसके बाद उसमें कुछ आपने वक्त के साथ कुछ अपडेट करनी है उसकी भी है सेव की भी इसमें रेडी टू प्रिंट इसमें जो है आ, जो है वो प्रिंट तैयार हो जाता है और जैसे ही हम ये प्रिंट नाव का बटन दबाते हैं तो ये एक आ, प्रिंट जो है वो प्रिंटर की तरफ़ चला जाता है और प्रिंट निकल निकलता है उसे हम अभी आपको निकलेंगे तो उसे दिखाएंगे कि वो प्रिंट किस किस्म का निकलता है और इस हवाले से अद्वियात का इस्तेमाल जो अद्वियात के ऊपर आपने लगाने हैं इसके हवाले से वो जो है वो अलग अलग जो है वो नहीं इसमें लिखना पड़ता अगर अद्वियात का इस्तेमाल और प्रिंट उस पर आ जाता है आपने अगर मरीज़ के हवाले से उसे कुछ टेस्ट लिख के देने हैं या अपना प्रिस्क्रिप्शन पैड का आ, जो है वो आपने निकालना है तो इसमें ये भी एक ऑप्शन है जिसमें आप जो है वो विदन सिर्फ रिकॉर्ड को आप एक महफूज करने के बाद आप मुख्त में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं इस जहाँ पे ये आपको प्रिस्क्रिप्शन पैड की सहूलत मौजूद है ये नीचे प्रिंट नाओ एग्रीमेंट यानी कि जो पी कहती है कि कुछ केसेस ऐसे हैं जिसमें आपको इजाज़त की ज़रूरत है तो उस प्रिंट के हवाले से यहाँ पे सहूलत मौजूद है इसके बाद इसमें ये रिफ्रेश का बटन है इसमें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आपके जो डिस्पेंसरी में रिकॉर्ड है जो यानी कि डिस्पेंसरी में जो अद्वियात आपके पास मौजूद हैं उसके रिकॉर्ड के हवाले से भी इसमें रखा जाता है कि ये इस तमाम अद्वात जो हैं वो मौजूद हैं ठीक है जो हमारी डिस्पेंसरी में और इसमें आप जो है वो देख सकते हैं इसके बाद हमारा ये प्रिंट आ गया है आपको प्रिंट दिखाने लगे हैं आप चलते हैं अपने प्रिंट की तरफ जो निकले हैं ये जो प्रिंट हैं ये प्रिंटर से निकला था जैसे ही हमने ये रेडी टू प्रिंट का बटन प्रिंट नाउ का बटन दबाया तो उसमें जो है वो ये प्रिंट बाय डिफ़ॉल्ट इसने निकाला और इसमें मरीज़ का नाम उसका हवाला उसकी मुख्तर हिस्ट्री जो अद्वियात उन्हें तजवीज़ की गई उसका इस्तेमाल उसमें तमाम इसमें ये एक प्रिस्क्रिप्शन पैड की तरह या इसमें ये नुस्खा की तरह निकल आया जिसे आप पेशेंट को भी दे सकते हैं और अपने रिकॉर्ड में भी रख सकते हैं इसके साथ ही लेबलिंग के लिए आ, उसमें एक जो है वो आ, निकल आया यानी कि कॉलम है ये इस साइड का ये इसके अंदर इसमें मरीज़ का हवाला इसमें दवाई जो डिस्पेंसरी में उसका नाम रखा गया था या उसका लेबल नंबर और तरीक़ा वगैरह और इसमें मरीज का मोबाइल नंबर और ये तरीक़ के साथ उसकी जितनी अद्वियात तजवीज़ की गई हैं उसका तमाम नुखा और उसका इस्तेमाल जो है वो इस प्रिंटर के ज़रिए सॉफ्टवेयर के ज़रिए आ गया आपको बार बार जो है वो रिकॉर्ड जो है मुख्तफ जगह पर लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती इसमें और भी बहुत सी सहूलतें हैं यानी कि आपने टेस्ट जो है वो प्रिस्क्राइब करने हैं तो उसके लिए भी ये एक फॉर्म है ठीक है इसमें मर्ज़ और मरीज़ की जो रेपी है या उसमें तजवीज़ अद्वियात हैं अद्वियात जो आप उसे फर्दर देखना चाहती हैं जैसे हम मेडिका में हैं तो इसमें यह भी सॉफ्टवेयर में सहूलत मौजूद है तो आप तक के लिए हमारी वीडियो कैसी लगी अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें सब्सक्राइब करें ताकि हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियो जो हैं वो भी आप पर वक्त देख सकें वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है आप तक के लिए इजाज़त दें इनशाला किसी नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ आपके साथ हम अपना एक्सपीरियंस या तजर्बा शेयर करेंगे